कोरोनार भय आजिकल एते बढ़ीगलानी जे जदि आज क्या साधारण ज्वर काश कि भाइराल इन्फेक्शन अच्छी तो ताको यह डर लगवाक लगी थाए जे ताको कोरोना हो जाए ना। तो देखो डर लगे दरकार एवं यार परीक्षा आपण को करवा दरकार, किंतु आपण यह जाना दरकार जे सबु साधारण ज्वर बा काश बा भाइराल इन्फेक्शन कोरोना हो न थाए एवं जदि यहाँ आपण घरे ही ठीक करने को चाहते तो आपन को कौन करने को पड़ो चलतु एक साधारण समाधान जनइबी। आपण को बनइबा पड़ो गोटे चा एवं ताहा डालचीनी एवं अदा को व्यवहार करी ताकू भल भाव में सीझाई जदि आपड़ सबुदिन गोटे कप चा पीउछंती तो आपण शरीरर इम्यूनिटी बढ़िबो एवं आपणकर जदि साधारण ज्वर किंबा काश कि भाइराल इन्फेक्शन अच्छी ताहा मध्य ठीक हो जिवो। एहीपरि हेल्थ टिप्स पाइबा पई एबे ही सब्सक्राइब करंतु। देखा हेबा नेक्स्ट वीडियो रे।